नमस्कार फ्रेंड्स चलतु मु आज आम घर गोटे नुआ मेंबर सहित आपन को इंट्रोड्यूस कराऊँगी। तो मु ऑर्डर करथली अमेजन रू कुकवेल बुलेट मिक्सचर ग्राइंडर जो कि थिला 5 जार 3 ब्लेड आउ रेड कलर एथरे तीनटा ही कलर आपन पाइबे रेड सिल्वर आउ ब्लैक। तो मते रेडटा भल लगी तो मु रेडटा आनी देथिली। देखो एथिरे अच्छी 5टा जार आउ 3टा ब्लेड आउ तार सबुथिर कैप अच्छी 3टा कैप आपन को मिलिबो। और यहाँ मत पड़ी 2199 तमाने 2200 टंका आप कहींपर विथ टैक्स एंड ऑल। तो यहाँ जूस करने मसला बाटिवाई बहुत ही बढ़िया किंतु आपण ए जमा बिरी चाउल बाटिबेनी कि बहुत समय ग्राइंड करें। यहाँ 1 मिनिट ऑन कले 1 मिनिट ऑफ करने को पड़ो। मोर तो बहुत ही बढ़िया पड़ला।